हेलो फैमिली, नमस्ते। देखिए आज हम काढ़ा बनाएंगे। खांसी जुकाम सर्दी किसी को भी हो, इससे नहीं होती है। ये इतना सारा कुछ डाला था, डाल दी हूँ मैं। ये अदरक है, ये अजवाइन है, ये बड़ी इलायची है, छोटी इलायची है, ये लौंग है, ये काली मिर्च है। इनको कूट के तब डालेंगे हम इसमें। अजवाइन हम पहले ही डाल देंगे इसमें। ये देखिए सारा सामान इसमें डाल दिया। अब हम इसे कूट लेंगे। इतनी सी चाय पत्ती डालेंगे हम इसमें। ये हमारी चाय बनी है, इसमें डाल देंगे। चाय में हम चीनी डालेंगे और इसमें नमक डालेंगे। इसमें हम नमक डाल देंगे इतना सा, चुटकी भर। चाय हमारी उबल गई है, हम इसमें दूध डाल देंगे और इसको उबालते उबालते जब थोड़ा रह जाएगा तब छानेंगे इसे कांच के गिलास में। देखिए ऐसा हो गया है। ये अभी और उबलेगा, थोड़ा सा पानी रह जाएगा तब छानेंगे इसमें से हम। ये बहुत अच्छा होता है, खांसी जुकाम हो या गले में दर्द हो, बहुत अच्छा लगता है काढ़ा। ये हमारी चाय बन गई। और इसके साथ अंडे खाओ तब और फ़ायदा करता है, नहीं तो जो नहीं खाता है वो ना खाए, खाली काढ़ा पी ले, बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा सा कड़वा लगता है बस पीते हुए, बाकी फ़ायदा बहुत करता है। देखिए हमने अपने अंडे उबलने रख दिए। ये देखिए थोड़ा सा रह गया है, अब इसे हम छान लेंगे। थोड़ा सा मैं पीऊँगी, मेरे गले में दर्द हो रहा है क्योंकि फांस पड़ गई है, खराश हो गई है गले में, तो थोड़ा सा पिएंगे और गला साफ़ हो जाएगा हमारा तुरंत। देखिए चाय हमारी बन चुकी है। थोड़ी देर और उबालूंगी इसे ताकि खूब अच्छी तरीके से पक जाए। देखिए चाय हमारी बन गई है, और इसे गैस बंद कर देंगे हम और इसे ढक के रख देंगे क्योंकि नहा के सारे जने पियेंगे। ये देखिए अंडे हमारे उबल गए, गैस बंद कर दी है। अब इन्हें ठंडा करके छील लूँगी। ये देखिए छिक्कल हमने अपने अलग कर लिए छील कर। देखिए अंडे और ये काढ़ा एक साथ पियो, खांसी जुकाम हो तो सही हो जाता है, बहुत अच्छा होता है। प्लीज़ अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और कमेंट ज़रूर कर बताएं कैसा बना है कैसा नहीं बना है। प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें साथ के साथ।